गुड इवनिंग दोस्तों, आप सभी लोग देख सकते हैं आज थोड़ी आप लोगों को खांसी होती है, जितनी भयंकर खांसी होती है, बच्चों को खांसी होती है, तो आप ज़रा पौधा दिखाएं। ये इसे बोलते हैं कटैया। ये इनके फूल हैं, फूल ये आप लोग देख सकते हैं, फूल तोड़ के दिखाते हैं। ये फूल ये इनके अंदर जो है ना, ये अंदर ये तवा पे जो रोटी बनाते हैं ना, तवा पे उस पर अगर ये रख लें, इनको तोड़ के ऐसे यूँ और इनको भूंज के बच्चों को खिला दें तो खांसी बहुत जल्द आराम मिल जाती है खांसी में। और इसमें फल भी लगते हैं, आप लोग देख सकते हैं। ये इसमें कांटे होते हैं, ज़रा आराम से तोड़ें। ये आप लोग फल देख सकते हैं, ये फल भी लगते हैं। ठीक है दोस्तों, आप लोगों को राधे।